ये है बंधा कपी, इसको से काट लेगा। ठीक है, देखो ऐसे उसको काटेगा। लंका को भी काट लिया, उसके बाद धनिया पत्ता को भी काट लेगा। धनिया पत्ता काट के एक साथ एक साथ कर दिया। अब ये इसके साथ ये मिक्स कर दिया मसाले के साथ। अब चावल ले लिया और ये मसाला दे दिया, ऑयल ले दिया।